आज पाकिस्तान को यह पता चल गया कि सीज फायर करने पर ही उसकी भलाई है। पाकिस्तान ने 6 मुल्कों से बात की, उनसे मदद की गुहार लगाई कि वो भारत से सीज फायर कराने में मदद करें। पाकिस्तान को ऐसा इसलिए करना पड़ा क्योंकि जंग के मैदान में वो नहीं लड़ सका। पाकिस्तान के मिसाइल, पाकिस्तान के सारे ड्रोन्स फेल हो गए। प्रोपेगेंडा वार में भी पाकिस्तान फेल हो गया। पाकिस्तान को ये समझ आ गया कि भारत से लड़ना मतलब बर्बादी को दावत देना है, और यही वजह रही कि पाकिस्तान के पीएम सामने आकर खुद ये बोलने लगे कि पाकिस्तान अब भारत से बातचीत करना चाह रहा है। कच्छ से जैसलमेर तक 24 घंटे में क्या क्या हुआ? पाकिस्तान की कितनी मिसाइलें भारत ने मार गिराई? पाकिस्तान के ड्रोन कहां कहां मार गिराए? पाकिस्तान की अब्दाली, शाहीन, बाबर, नाम कुछ भी हो, भारत के आकाश और S-400 डिफेंस सिस्टम ने उन्हें मसल कर रख दिया। पाकिस्तान ने भारत के करीब 9 एयरबेस को हिट करने की कोशिश की। उधमपुर, आदमपुर, भुज, पठानकोट, बठिंडा, सिरसा, सूरतगढ़, नगरोटा और चंडीगढ़ एयरबेस और मिलिट्री फैसिलिटी को निशाना बनाया। भारत के डिफेंस सिस्टम ने पाकिस्तान की तमाम मिसाइलों को हवा में ही मार गिराया। आतंकिस्तान ने भारत की ब्रह्मोस फैसिलिटी और S-400 डिफेंस सिस्टम को तबाह करने का झूठा दावा भी किया। सेना ने सुबह करीब 10:30 पर पाकिस्तान की झूठी कहानी का दी एंड कर दिया। पाकिस्तान ने मिस इन्फॉर्मेशन का सहारा लेते हुए आदमपुर स्थित S-400 प्रणाली, सूरतगढ़ व सिरसा के हवाई अड्डों, नगरोटा के ब्रह्मोस बेस, देहरागिरी के तोपखाना पोजीशन तथा चंडीगढ़ के अग्रिम गोला बारूद डिपों को नष्ट करने के झूठे दावे सोशल मीडिया पर फैलाए। भारत इन फॉल्स नैरेटिव्स को पूर्णतः खारिज करता है। अब वो तस्वीरें देखिए जिनमें पाकिस्तान की मिसाइलें जमीन पर औंधे मुंह पड़ी हैं। ये तस्वीर राजस्थान के हनुमानगढ़ की है, जहां पाकिस्तान की 20 फुट लंबी मिसाइल मिट्टी में पड़ी है। इसे पाकिस्तान ने भारत के एयरबेस को निशाना बनाते हुए लॉन्च किया था, जिसका हवा में ही काम तमाम हो गया। पाकिस्तान ने आज भारत के 26 सैन्य ठिकानों पे अटैक किया, उन्हें अपना टारगेट बनाया। राजस्थान का सूरतगढ़ एयरफोर्स एयरबेस पाकिस्तान के निशाने पे था, जिसके लिए एक मिसाइल छोड़ी गई, लेकिन भारत के दो फाइटर जेट ने इस मिसाइल को, जिसे आप देखेंगे, जिसका मलबा इस समय राजस्थान के हनुमानगढ़ के लाखोवाला गांव में पड़ा हुआ है, इस पूरी मिसाइल को 2 फाइटर जेट ने ध्वस्त किया। इसका निशाना था सूरतगढ़ एयरबेस। सामरिक दृष्टि से भारत के लिए ये एयरबेस बहुत इंपॉर्टेंट है और पाकिस्तान इसी को अपने निशाने पे लेना चाहता था, इसी को ध्वस्त करना चाहता था, लेकिन पाकिस्तान की इस नाकाम कोशिश को हवा में ही भारत के सैनिकों ने, भारत के फाइटर जेट ने निरस्त कर दिया। राजस्थान से पाकिस्तान का 1070 किलोमीटर लंबा बॉर्डर लगता है। राजस्थान में भारत के कई एयरबेस, मिलिट्री बेस और रिफाइनरी हैं। राजस्थान के बालोतरा में जोरदार धमाका हुआ और फिर उसकी 20 फीट लंबी मिसाइल जमीन पर आ गिरी। एयर डिफेंस सिस्टम ने जिस जगह पर इस पाकिस्तानी मिसाइल के परखच्चे उड़ाए, वहां से पचपदरा रिफाइनरी सिर्फ 35 किलोमीटर दूर है। बहुत बड़ा यहाँ पे मिसाइल अटैक वहां पे हुआ था। और एक चीज आपको बता दूं, इस डिस्ट्रिक्ट में अगर कहें तो इस डिस्ट्रिक्ट की सीमा कहीं से भी पाकिस्तान से नहीं मिलती है। ये बाड़मेर और जोधपुर के बीच का ये जिला है, और इस जिले में अगर कहें तो सबसे बड़ा जो एक सेंटर है, वो एसेट जो है इंडिया का, वो एक रिफाइनरी है। तो क्या ये कोशिश की गई थी कि उस रिफाइनरी को हिट किया जाए, या इस मिसाइल का निशाना कहीं और था, लेकिन रास्ते में ही एयर डिफेंस सिस्टम के द्वारा इसको ध्वस्त कर दिया गया। राजस्थान के 4 जिले बाड़मेर, गंगानगर, बीकानेर और जैसलमेर पाकिस्तान बॉर्डर से सटे हैं। भारत के बीकानेर और जोधपुर एयरबेस की जद में पूरा पाकिस्तान है। जोधपुर एयरबेस पर सुखोई 30 MKI तैनात हैं। 1971 की लड़ाई में इसी एयरबेस से उड़े फाइटर जेट ने पाकिस्तान के 36 टैंक उड़ा दिए थे और 200 पाकिस्तानी सैनिकों को ढेर कर दिया था। भारत के ऑपरेशन सिंदूर से बेलबेलाया पाकिस्तान सिविलियन इलाकों को टारगेट कर रहा था, क्योंकि मुनीर की आर्मी में इंडियन आर्मी से लड़ने का दम नहीं है।
गुजरात के कच्छ के आसपास जितने भी मिलिट्री एयरबेस और सामरिक ठिकाने हैं, उन्हें पाकिस्तान ने निशाना बनाने की कोशिश की। पाकिस्तान ने गुजरात में 6 से ज्यादा अटैक किए। इनमें 4 ड्रोन अटैक और 1 मिसाइल अटैक किया। कच्छ के नलिया गांव में पाकिस्तान की मिसाइल एक खेत में गिरी। मिसाइल की लंबाई करीब 12 से 13 फीट है। इस मिसाइल के टारगेट पर भुज का एयरबेस था। मिसाइल जो है ये नलिया के धूपी गांव के पास एक खेत में उसका मलबा यहाँ पड़ा हुआ है। अभी हम उसी खेत में मौजूद हैं, लेकिन क्योंकि एयरफोर्स और आर्मी जो है वो यहाँ पहुंच चुकी है, इसका मलबा यहाँ एक खेत में पड़ा हुआ है। हमारा एयरबेस है नलिया में, भुज में भी हमारा एयरबेस है, और ये जितने भी टारगेट्स डिस्ट्रॉय हुए हैं ये इनके आसपास की विसिनिटी में ही है। तो आप अंदाजा लगाइए कि स्ट्रेटेजिकली जो कच्छ की सीमा पे हमारे इम्पोर्टेंट टारगेट्स हैं उनको सीधा सीधा टारगेट किया गया इम्पोर्टेंट इंस्टॉलेशंस को। और लेकिन हमारी एयर डिफेंस की मुस्तैदी आप देखिए कि सभी को जितने भी जो अटैक किए गए उनको डिस्ट्रॉय कर दिया गया हवा में ही। भुज एयरबेस पर हमले के इरादे से पाकिस्तान ने ड्रोन अटैक किया। भुज एयरबेस से पहले ही नागौर गांव में इसे एयर डिफेंस सिस्टम ने मार गिराया। एक और अहम चीज बता दूं आपको, अब तक सिर्फ रात के वक्त हमने देखा था कि ड्रोन का इस्तेमाल किया जा रहा है सर्विलांस करने के लिए, मिसाइल्स दागे जा रहे हैं, लेकिन दोपहर 12 बजे के दरमियान इस तरह से ड्रोन का उड़ना यह बता रहा है कि अब पाकिस्तान जो है तमाम मर्यादाएं पार कर रहा है। दिन के उजाले में भी वो इस तरह से ड्रोन भेज रहा है, लेकिन पाकिस्तान ये भूल रहा है कि हमारी भारत की सेना हर उनके हमले का करारा जवाब देना जानती है, और जितने ड्रोन उनकी तरफ से उड़ाए जा रहे हैं हर एक ड्रोन को आसमान में ही न्यूट्रलाइज किया जा रहा है। और यहाँ इस नागौर गांव में भी जो ड्रोन गिरा है उसे भी न्यूट्रलाइज कर दिया है। गुजरात से पाकिस्तान का जमीनी बॉर्डर करीब 512 किलोमीटर लंबा है। समुद्री बॉर्डर करीब 2340 किलोमीटर लंबा है। भुज के लोरिया इलाके में पाकिस्तान ड्रोन अटैक हुआ जिसे भारतीय सेना ने तबाह कर दिया। उसका मलबा कच्छ के खावड़ा गांव तक फैला हुआ है। गुजरात में पाकिस्तान ने लंबी दूरी तक मार करने वाले ड्रोन से अटैक किया। कच्छ के आदिपुर गांव में सुबह करीब 8 बजे एक पाकिस्तानी ड्रोन को मार गिराया गया। यह ड्रोन जहां गिरा है वहां से पाकिस्तान बॉर्डर करीब 180 किलोमीटर दूर है। ऐसे में आशंका जताई जा रही है कि यह ड्रोन तुर्की या अजरबैजान का हो सकता है। आदिपुर में उसी जगह पर हम हैं जहां पर इस ड्रोन का मलबा गिरा था। हम आपको सीधे अंदर ले चलते हैं, अंदर की तस्वीरें दिखाते हैं। यहाँ पर फिलहाल एफएसएल की टीम आई है। एसआरसी कैंपस है ये। एसआरसी कैंपस के ठीक बीचों बीच ये जो झाड़ियों वाला इलाका है, इसी जगह पर यह मलबा गिरा था। सुबह करीब 8:30 के दरमियान यहाँ रहने वाले लोगों ने आसमान में एक ड्रोन को टूटते हुए देखा था। जगह यह ड्रोन आके गिरा है ये पाकिस्तान बॉर्डर से करीब 180 किलोमीटर दूर है। तो यानी लॉन्ग रेंज के इस ड्रोन का इस्तेमाल किया गया था। यह अब इस जो प्राथमिक जानकारी है उससे यह साफ हो रही है। यहाँ पर जो ड्रोन गिरा है उसका यह नंबर हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए ये नंबर है 24608। पाकिस्तान को बेनकाब करने का लिए जितने जरूरी संभव सबूत चाहिए उन तमाम सबूतों को इकट्ठा यहाँ पर किया जा रहा है। पंजाब के गुरदासपुर में पाकिस्तान ने सुबह 4 बजे मिसाइल अटैक किया। भारत के S-400 डिफेंस सिस्टम ने पाकिस्तान की तेज गति की मिसाइल को इंटरसेप्ट किया। हवा में उसके टुकड़े हुए और खेत में जा गिरी। ये मिसाइल जहां गिरी वहां खेत में बड़ा गड्ढा बन गया। वहां से 200 मीटर दूर बने घर के शीशे टूट गए। सोचिए अगर ये मिसाइल किसी रिहायशी इलाके में फटती तो क्या अंजाम होता। गुरदासपुर इलाका है पंजाब का, वहां के सिसरा गांव के अंदर इसी तरह की घटना हुई है। ये पूरा राजूबिला जो सिसरा गांव है इसके अंदर आज तकरीबन सुबह 4:50 पर इस तरह की आवाजें यहां पर लोगों ने सुनी कि तेज धमाका हुआ है। उसके बाद जब यहां पर देखा गया तो ये जो खेतों का इलाका है इसमें पूरी तरीके से तकरीबन 5 से 6 फीट का गड्ढा यहां पर हो गया। और जो लोग हैं जो चश्मदीद हैं उनका ये कहना है कि
ऊपर से काफी तेज मिसाइल, क्योंकि हमारा एयर डिफेंस सिस्टम पाकिस्तान की मिसाइल को आसमान में ही मार गिरा रहा है, उसे न्यूट्रलाइज कर रहा है। उसके बाद जो उसके अवशेष होते हैं वो इस खेत में आके पड़े। शुरुआत होती है यहां से 500-700 मीटर की दूरी पर जो घर है, घर के अंदर परिवार सो रहा होता है। घर के शीशे और जो दरवाजे हैं उनका कांच टूटता है, गड़गड़ाहट की आवाज होती है और बाहर आकर जब लोग देखते हैं तो पता चलता है कि काफी ज्यादा धुआं निकल रहा है और ये जो मिट्टी है यहां पर पूरी तरीके से नीचे धंस जाती है। ये मिट्टी पाकिस्तान ने हिमाचल को भी टारगेट किया। पठानकोट से सटे हिमाचल के डमताल में ड्रोन अटैक हुआ। जब भारत के एयर डिफेंस सिस्टम ने पाकिस्तानी ड्रोन को मार गिराया तो इतना तेज धमाका हुआ कि उसकी आवाज 2 किलोमीटर दूर गांव में सुनाई दी। कई लोग इसमें घायल हो गए। पठानकोट से तकरीबन 5 किलोमीटर पहले एक हिमाचल का इलाका पड़ता है डमटाल। हम यहां से गुजर रहे थे, हमने धमाकों की आवाजें सुनी। इसमें इतना बड़ा गड्ढा हो गया और यहां से तकरीबन जो घर आप देख रहे हैं 100 मीटर की दूरी पर यहां पर घर है। वहां पर घर के अंदर इसका जो कंपन था वो इतना तेज था कि वहां पर जो कांच थे घरों के वो टूट गए और एक महिला को मामूली चोटें जो है इसमें आई है। वो क्या हुआ था, अचानक से ब्लास्ट हुआ है, क्या हुआ है? जब धुआं निकल ब्लास्ट हुआ तो पता लगा, सब उठने लगे तो पता नहीं चिंगारी कुछ आके लग गई। चोट लगी है, कुछ जला है, क्या हुआ है? हाँ जी, कुछ लगा मेरे यहाँ पे हाथ पे। क्या ब्लास्ट अचानक हुआ है तेज? हाँ जी, बहुत तेज से हुआ। उधर मैं खड़ा था और मेरे सामने 2 ब्लास्ट हुए। सर बम इधर ब्लास्ट हुआ है, ऊपर डिफ्यूज नहीं हुआ वो बम, जमीन में गिरा, वहाँ फटा बम, इतना बड़ा खड्डा पड़ा, आप देखो जाकर वहाँ। पाकिस्तान ने एलओसी पर रिहायशी इलाकों में भारी बमबारी की। 130 mm के मोर्टार शेल दागे, जिससे कई घर तबाह हो गए। कुछ लोगों को चोट भी आई। यहाँ से भारत और पाकिस्तान के बीच जो एलओसी है वो महज 1 किलोमीटर की करीब दूर है और आप देखें तो इस घर को जो है टारगेट करके बीती रात आर्टिलरी फायर किया गया। 130 mm का वो फायर था। जो घर का लेंटर था वो पूरी तरीके से टूट गया है, जो खिड़कियां हैं वो टूट गई हैं, कांच तो चकनाचूर हो गया है। और आपको उस 130 mm के जो आर्टिलरी फायर था उसके पुर्जे हम आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए, यहाँ पर ये पुर्जे तक पड़े हुए हैं और बड़ा नुकसान हुआ है इस घर को। नया घर बनाया था इन्होंने, लेकिन अब ये जो है मलबे में तब्दील हो गया है। यहाँ पे रात को लोग सो रहे थे और अचानक से ब्लास्ट हुआ। आर्टिलरी का 130 mm का ये शेल होता है जो आर्टिलरी से फायर किया जाता है और उसके बाद ये घर को टारगेट करता है और पूरी घर की छत को, दीवारों को डैमेज करता है। खिड़कियां, दरवाजे जो हैं पूरी तरह से लटक गए हैं, कांच जो है चकनाचूर हो गया। जो लोग घर में मौजूद थे वो एकदम डर गए क्योंकि उनके कान सुन हो गए थे। ब्लास्ट इतना जोरदार होता है, धमाका की आवाज जो है वो इतनी जोरदार होती है कि कान जो है कुछ समय तक तो जो है कुछ नहीं सुन पाते। आप देखें कि घर के अंदर एक ट्रैक्टर खड़ा हुआ है और ब्लास्ट की आवाज से ये ट्रैक्टर का टायर जो है वो भी फट गया है। पाकिस्तान जब भारतीय सेना से बुरी तरह पिट गया तो वो आतंकियों की तरह आम लोगों को निशाना बनाने लगा। कई दिन से जम्मू में एलओसी के पास बसे गांव में पाकिस्तान आम लोगों पर हमले कर रहा था। लोग बंकर में छुपने को मजबूर थे। भारत पाकिस्तान की जो एलओसी है वहां पर हम एक गांव में मौजूद हैं और यहां पर हम कवरेज के लिए आए थे कि रात में जो शेलिंग हुई, जो फायरिंग हुई, जो आर्टिलरी फायरिंग हुई, उससे कितना नुकसान हुआ। लेकिन इसी दौरान यहाँ पर पाकिस्तान ने एक बार फिर अपनी नापाक हरकत की है और जो सिविलियन एरिया है उस पर अटैक शुरू कर दिया है, फायरिंग शुरू हो गई है। ये बताइए कि कितना डर रहता है ऐसे माहौल में? इस वक्त हम खुल बंकर में हैं। देखिए, ये जो माहौल बना है, डर तो इसमें है, बट चलिए बहुत हद तक जहाँ पे हम बैठे हैं ये सेफ ही है और इसमें इतना खतरा नहीं रहता। अगर मैं आपको बताऊं, मोर देन 5000 और मैक्सिमम 95% मेरा विकेट है यहाँ से। और फीमेल, बच्चे और बुजुर्ग, हमारी वही ज़्यादा रहता है कि इनको पीछे रखो, बाकी बाद में देखेंगे। तो मेरे साथ नफरी मेरी यंग यूनियन है यहाँ पे कि अगर आर्मी को, बीएसएफ को, देश को हमारी ज़रूरत पड़ती है तो हम लोग यहीं पे खड़े हैं। मैंने देखा भाग रहे थे, फिर हमें भी मजबूरी में आपके पीछे पीछे आना पड़ा। हुआ क्या? बिल्कुल सर, एक आवाज़ आई बहुत बड़े धमाके की, इसलिए हम सब जल्द से जल्द अंदर मोर्चे में आ गए, बंकर में। यहाँ की लोकेशन हम सुरक्षा कारणों से नहीं बता रहे हैं, लेकिन ये गांव जो है बिल्कुल एलओसी से सटा हुआ है। अब सीज फायर लागू होने के बाद इन गांव के लोगों ने राहत की सांस ली है। पंजाब के फिरोजपुर जिले के जो लोग पाकिस्तान की नापाक हरकतों से परेशान होकर अपने गांव छोड़कर सुरक्षित ठिकानों की तरफ जा रहे थे, अब उन्हें गांव नहीं छोड़ना पड़ेगा।
फिरोजपुर जिले में हुसैनीवाला बॉर्डर से सटे कई गांव पाकिस्तानी गोलीबारी की वजह से खाली करने पड़े थे।